सब्सक्राइब कीजिए रोजगार समाचार इंडिया चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट रोजगार से जुड़े वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं रोजगार समाचार चैनल इंडिया। आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो रेलवे विभाग ने जो वैकेंसी जारी की है वो साउथ सेंट्रल रेलवे विभाग ने जारी की है। इसमें 4103 तो पद हैं और 4103 पद के लिए जो योग्यता रखी गई है वो 10वीं पास 50% के साथ 7वीं ITI किया हुआ जरूरी हो। ITI भी 50% के साथ मिनिमम पास हो। और यानी कि जो अपना दोस्त, रिश्तेदार, भाई या खुद जिसने भी ITI या 10वीं पास कर रखी है वो इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इसमें जो आयु सीमा निर्धारित कर रखी है वो 15 से 24 वर्ष है, यानी 18/6/2018 को 15 वर्ष से 24 वर्ष के बीच में उसकी आयु होनी चाहिए। इसमें जो फीस है 100 रुपये की फीस है। OBC और जनरल के लिए ही है, SC ST PWD या महिलाओं के लिए कोई फीस नहीं है। इसमें जो चयन प्रक्रिया होगी इसमें 10वीं की परसेंटेज और ITI की परसेंटेज है उसके आधार पर इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। 10वीं और ITI की परसेंटेज को मिलाकर जो इसका वेटेज निकलेगा उसके आधार पे इसमें सिलेक्शन या कट ऑफ दी जाएगी। और इसकी जो अंतिम तिथि है 17 जुलाई 2018 है। ऑफलाइन ये फॉर्म है। इसमें चालान, डिमांड ड्राफ्ट, ऑर्डर जो कि असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर रेलवेज रिक्रूटमेंट सेल सिकंदराबाद, इसका जो पिन कोड है 500025 उसके नाम दे होगा। जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है www.indianrailways.gov.in है। दोस्तों, ताज़ा अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।